हाय गाइस, कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पब्लिक हेल्थ केयर में। आज का जो हमारा टॉपिक है एक कफ सिरप है, जिसके बारे में हम बात करेंगे। बात करने से पहले हम आपको एक रिक्वेस्ट करेंगे कि आप हमारा चैनल पब्लिक हेल्थ केयर को सपोर्ट करें, वीडियो को लाइक किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिसके बारे में हम बात करेंगे, ये जो है कफ सिरप है एक, जिसका नाम चस्टन DX है। ये कफ सिरप है, इसके बारे में हम बात करेंगे। पहले इसके जो MRP की बात करते हैं। इसका जो MRP है 111 है, जो 100 ml की पैकेज में आता है और मार्केट में आपको बड़ी आसानी से इसे मिल जाएगा। केमिस्ट की शॉप से आपको बड़ी आसानी से मिल जाएगा। अब जो इसकी कॉम्पोजिशन की बात करते हैं, इसमें जो कॉम्बिनेशन है, इसमें डेक्सामेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड IP है 10 mg में, और क्लोरफेनामिन मिलेट IP में जो है 2 mg में है। ये जो कंटेंट दिया है 5 ml यानी कि 5 ml के हिसाब से इसने जो डोज बताई है, उसका पावर बताई गई है mg और 2 mg, 10 mg और 2 mg जो बताया गया है वो 5 ml के हिसाब से बताया गया है। अब ये जो है कौन सी खांसी के लिए बेनिफिट है, ज़्यादा अच्छी मानी गई है। जो डेक्सामेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड है क्लोरोफेनामिन, ये जो है ड्राई कफ के लिए काफ़ी अच्छा ब्रांड, काफ़ी अच्छा सॉल्ट माना गया है। ये जो स्पेशल जो बनाई जाती है ना ड्राई सिरप है, ये ड्राई सिरप के लिए है। तो फ्रेंड्स, ये जो है आपको ज़्यादा खांसी हो रही है, दिन में रात के सोते समय आपको खांसी हो रही है, जो ड्राई हो, बलगम यानी कि ना आती हो, उसको ये काफ़ी अच्छा है, इससे रिजल्ट देखने को मिलता है। तो ये डॉक्टर इस सिरप को देने की सलाह देता है। अब इसकी डोज की जो बात करते हैं, डोज जो होती है चाइल्ड की और अडल्ट की दे तो हम सबको सकते हैं, लेकिन इसकी डोज है जो 6 ईयर से कम बच्चे हैं, चाइल्ड हैं, उसको जो है 1.2 ml यानी कि 1.25 ml 4 टाइम खाने के बाद दिया जाता है। और चाइल्ड हो जो 6 से अबव हो, उसे 2.5 यानी कि आधा चम्मच, आधा टीस्पून 4 टाइम दिया जाता है। और अडल्ट बेस की जो बात करें हम, अडल्ट 5 से 10 ml 3 टाइम और 4 टाइम देने की डॉक्टर सलाह देता है। तो फ्रेंड्स, ये था चस्टन DX कफ सिरप का रिव्यू। आपको किसी भी तरह की इसका कोई क्वेश्चन पूछना हो तो प्लीज़ कमेंट में पूछ सकते हैं आप। और लास्ट में हम आपको यही बताएंगे कि अगर आपने इसका इस्तेमाल करना हो, आपको जो कफ़ हो, ड्राई कफ़ हो, तो प्लीज़ ये जो है इस वीडियो का मकसद किसी भी सिरप को या किसी भी आप जो वीडियो देते हैं, उसका जो मकसद होता है हमारा, आपको इन्फॉर्मेशन देना होता है, ना कि इसको लेने की सलाह होता है। आप इसको यूज़ करना चाहते हैं तो प्लीज़ अपनी डॉक्टर की सलाह के बिना आप यूज़ ना करें। इसको यूज़ करने से पहले डॉक्टर की सलाह एक बार ज़रूर लें। अपने जो नज़दीकी डॉक्टर है उससे सलाह ले सकते हैं आप। तो फ्रेंड्स, ये था चस्टन DX का रिव्यू। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। तो फ्रेंड्स, अब आते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। इसके जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले हैं, इससे नोज़िया हो सकता है, वॉमिट की फीलिंग हो सकती है, यानी कि वॉमिट आ सकती है, और लॉस ऑफ एपेटाइट यानी कि भूख की कमी देखने को मिल सकती है। इससे जो हेडेक हो सकता है, स्लीपनेस हो सकती है, डिजीनेस हो सकता है, आपको सुस्ती सी हो जाती है। इससे इसका ये जो है कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। इसको लेने के बाद कई बार ऐसा होता है आपको नींद ज़्यादा आती है, स्लीपनेस ज़्यादा महसूस होती है। तो ये जो है इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं।